अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करना तुम सारे खैरियत नाल सोचो तक रो अपना फैमिली यूट्यूब चैनल आकब जानी टीवी। आज जनाबे वाला तुसें दसां जी कि मंगला डैम जो दरियाई झेलम आ उसने भी जी पानी की सूरत हाल है ना, पानी काफ़ी ज़्यादा चढ़ना पाया। वैसे भी ये टाइम होना लेकिन काफ़ी टाइम गुजरी भी गया, काफ़ी टाइम पहले इसकी फुल होना चाहिए था, लेकिन मौजूदा जड़ियाँ बारिशां होनियां पियां इंडिया विच और उन्हें जड़ा पानी छोड़िया नहीं, बेसिकली लोगों ने छोड़िया नहीं, उन्होंने को छुड़की गया। उसने हवाले नाल की अपडेट देसां सारे से पहले सारा चैनल सबसक्राइब करी लो तो ड्रोन फोटो चीज तुसां की चेक कराने।